इंग्लिश क्लास में आपका बहुत बहुत धन्यवाद। पिछले वीडियो में आप लोग कुछ साउंड्स के बारे में, कुछ एनिमल साउंड्स के बारे में जाने थे। आज मैं आप लोगों को बताने जा रहा हूँ साउंड्स ऑफ थिंग, साउंड्स ऑफ थिंग। कुछ वस्तुओं की आवाजें, कुछ वस्तुओं की आवाजें, साउंड्स ऑफ थिंग ना। कोई भी वस्तु में भी आवाज होता है। तो इसमें फर्स्ट नंबर में चलते हैं, जैसे है जूते का भी आवाज होता है। जूते मचमचाते हैं, जूते मचमचाते हैं। जूता या तो मचमचाता है या चरमराता है, चरमराते हैं। जूते मचमचाते हैं या जूते चरमराते हैं। इसका जूता का आवाज होता है जब नया जूता रहता है या पुराना जूता, कुछ भी जूता है, जूता से जब चलते हैं तो वो मचमचाता है। जूते का साउंड है मचमचाना। तो जूता का होगा इंग्लिश शूज ना, अब मचमचाना का होगा क्रैक, शूज क्रैक। जूते मचमचाते हैं, शूज क्रैक। ये मचमचाना का क्रैक हुआ ना। अगर मचमचाना या चरमराना का इंग्लिश वर्ड होता है टू क्रैक। सेकेंड नंबर में चलते हैं, बादल कड़कते हैं, बादल कड़कते हैं। बादल का इंग्लिश होता है क्लाउड, क्लाउड मीन्स बादल। और ये कड़कना का होगा रंबल, क्लाउड रंबल्स, क्लाउड रंबल्स। बादल कड़कते हैं। थर्ड नंबर है ठनका ठनकता है, ठनका ठनकता है। तो ठनका का जो कि साउंड है, ये यही एक ऐसा वर्ड है जो नाउन भी है और वर्ब भी है। ठनका नाउन भी है और वर्ब भी है, दोनों है। ये ठनका नाउन हो गया। ठनका का इंग्लिश होता है थंडर, थंडर नाउन भी है। और ठनकना का भी इंग्लिश होता है थंडर। हाँ, ये ठनकना, ये ठनका नाउन हुआ और ये ठनकना साउंड हुआ इसका। तो थंडर, थंडर्स, थंडर, थंडर। क्योंकि थंडर जो है ये नाउन भी है और वर्ब भी है, तो दोनों में इसका यूज होगा, इसका साउंड भी होगा। 4 नंबर आपका एग्जांपल है, जैसे देते हैं वह भुनभुनाती है या सीता भुनभुनाती है। तो सीता तो एक लड़की है, तो सीता का इंग्लिश होगा सीता। और भुनभुनाना उसका साउंड हुआ, भुनभुनाना का होगा मरमर, मरमर। थर्ड पर्सन सिंगुलर नंबर सीता है, इसलिए हो जाएगा मरमर्स। सीता भुनभुनाती है, सीता मरमर्स। 5 नंबर में है वह या मोहन सिसकारी देता है, मोहन सिसकारी देता है। मोहन भी थर्ड पर्सन सिंगुलर नंबर है, इसका हम बना सकते हैं। मोहन सिसकारी देना क्या है, साउंड है। मोहन क्या हो जाएगा, विसिल, WHISTLES। उनकी थर्ड पर्सन सिंगुलर मोहन है, इसलिए सिसकारी देना का हो जाएगा विसिल्स। मोहन विसिल्स, मोहन सिसकारी देता है। नेक्स्ट चलते हैं, बच्चा तुतलाता है, बच्चा तुतलाता है। कोई बच्चा आदमी है वो तुतलाता है, उसका साउंड तुतलाना है। बच्चा का होगा चाइल्ड, हाँ, ये इसका साउंड है तुतलाना। तुतलाना का होगा स्टेमर, चाइल्ड स्टेमर। बच्चा तुतलाता है। आगे है रोगी आहें भरता है। रोगी का हो जाएगा पेशेंट, तो हो जाएगा यहाँ का
पेशेंट। आहें भरना इसका साउंड है, आहें भरना का होगा साई, SIES ना। द पेशेंट साई, रोगी आहें भरता है। अब देते हैं आगे, लूसी सिसकती है, लूसी सिसकती है। लूसी क्या है, थर्ड पर्सन सिंगुलर नंबर है, LUCY। लूसी, सिसकना क्या है, इसका साउंड है, हो जाएगा सॉफ्ट। लूसी सॉफ्ट, लूसी सिसकती है। आगे है, आगे भी साउंड है, शिवम कानाफूसी करता है। शिवम थर्ड पर्सन सिंगुलर नंबर है, नाउन है, शिवम हो जाएगा। शिवम कानाफूसी करना इसका साउंड है, इसका हो जाएगा विस्पर, WHISPHERS। शिवम विस्पर्स, शिवम कानाफूसी करता है। 10 नंबर है, उसके दांत कटकटाते, उसके दांत कटकटाते हैं। उसके दांत का हो जाएगा हिज टीथ। कटकटाना इसका साउंड है, ये हो जाएगा क्लेटर। हिज टीथ क्लेटर, उसके दांत कटकटाते हैं। इस तरह से आप देख रहे हैं साउंड्स ऑफ थिंग, स्पेशल साउंड है अलग अलग वस्तुओं का। फर्स्ट नंबर में हम रिवीजन करा देते हैं। फर्स्ट नंबर में जूते मचमचाते हैं या चरमराते हैं, शूज क्रैक, क्रैक यानी टू क्रैक मीन्स होता है चरमराना। फिर है बादल कड़कते हैं, क्लाउड रंबल्स, कड़कना का होता है टू रंबल। ठनका ठनकता है, थंडर थंडर्स, ठनकना का होता है टू थंडर, इसका वोकैबुलरी है। आगे सीता भुनभुनाती है, सीता मरमर, भुनभुनाना का होगा टू मरमर। आगे आपका है मोहन सिसकारी देता है, मोहन विसिल, सिसकारी देना का वोकैबुलरी होता है विसिल, टू विसिल। बच्चा तुतलाता है, तुतलाना का होगा टू स्टेमर, वोकैबुलरी इसका होगा। रोगी आहें भरता है, द पेशेंट साय, आहें भरना का होता है टू साय। लूसी सिसकती है, सिसकना का साउंड इसका वोकैबुलरी होगा सॉफ्ट, टू सॉफ्ट। कानाफूसी करना, शिवम कानाफूसी करता है, शिवम विस्पर, कानाफूसी करना का होगा टू विस्पर। आगे उसके दांत कटकटाते हैं, हिज टीथ क्लेटर, कटकटाना का होता है टू क्लेटर। इस तरह से आप देख रहे हैं अलग अलग थिंग्स का, अलग अलग वस्तुओं का अलग अलग साउंड होता है, उसका हम आपको इसका वोकैबुलरी दिखा दिए हैं। आपको इसको मेमोराइज करना है और अनुवाद बनाने का कोशिश करना है। फिर अगले दिन हम कुछ अलग अलग अनुवाद के साथ मिलेंगे, कुछ इंग्लिश का अलग अलग टिप्स के लिए। आज के लिए बस इतना सही, धन्यवाद, थैंक यू वेरी मच, दैट्स ऑल राइट।